अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद उस्मान अपने यूट्यूब चैनल एविट्रॉन सर्विसेज के साथ आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर हूँ। आज हमारे पास है एलजी की टॉप लोड वॉशिंग मशीन। इसको खोलेंगे, इसकी सर्विस करेंगे और तमाम दोस्तों को बताएंगे कि कैसे वॉशिंग मशीन टॉप लोड को ओपन किया जाता है और कैसे इसकी सर्विस की जाती है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, खोलना स्टार्ट कर दिया हमने। इसका फ़िल्टर चेक करेंगे कि कितना गंदा है या बिल्कुल साफ़ है इसका फ़िल्टर। ड्रम तो अंदर से इसका काफ़ी गंदा लग रहा है। फ़िल्टर इसका देखते हैं। ओहो, फ़िल्टर तो बहुत गंदा है इसका। कस्टमर ने मशीन तो बड़े प्यार से रखी हुई है, मगर फ़िल्टर जो है वो ज़्यादा अरसे के बाद साफ़ करते हैं, जिस वजह से मसला आता है। दूसरा फ़िल्टर तो इससे भी ज़्यादा गंदा है। तो चलिए दोस्तों, इसको बाकी खोलने का प्रोसेस देखते हैं। इसका कड़ा खोलते हैं ऊपर से, साथ में इसका पल्सेटर भी खोल रहे हैं लड़के। ये स्टेप बाय स्टेप पहले इसका कड़ा खुलता है, उसके बाद इसका पल्सेटर जो है, जिसको ज़्यादातर लोग फूल कहते हैं। इसका डिटर्जेंट बॉक्स काफ़ी गंदा है, जहाँ से पानी लेती है, इनटेक करती है, वो भी बिल्कुल गंदा है। तो इसका पल्सेटर खोलने से पहले हमने इसका कवर खोला तो बहुत गंदा है। हम इसका पल्सेटर नीचे से चेक करते हैं। नहीं जी, उतनी गंदी नहीं है जितनी एक्सपेक्ट किया था, मगर इसका ड्रम जो है वो आपको नज़र आ रहा है काफ़ी गंदा है इसका। अब इसका ड्रम खोलेंगे और इसके ड्रम में नट लगा होता है। ये 38 mm की गोटी इसको लगती है। ड्रम तो बाहर से काफ़ी गंदा लग रहा है। ओवरऑल मशीन उतनी गंदी नहीं है जितनी हमने सोचा था, क्योंकि कस्टमर ने 6-7 साल में पहली सर्विस इसकी करवाई है हमसे। तो अभी इसका ड्रम खुलता है तो इसको चेक करते हैं कितनी गंदी है। ये इसका ड्रम नट खुल गया है। अब इसको बाहर लाने की कोशिश करेंगे। तो ड्रम के नीचे वाशल होती है, ड्रम नट के नीचे। ड्रम नट तो काफ़ी गंदा है इसका, उसमें तो बाल भी फंसे हुए हैं। ड्रम ऐसे इसका नहीं खुल रहा। तो अगर ड्रम ऐसे नहीं खुलता तो हमारे पास एक पुली पिलर होता है, जिसकी मदद से हम ड्रम को बाहर निकाल लेते हैं, क्योंकि कई दफ़ा पॉसिबल नहीं होता कि हाथ से ही ड्रम को या केमिकल डाल के बाहर निकालें। तो अभी इसमें पुली पिलर लगाएंगे फिर, तो उसकी मदद से फिर आराम से जो है वो ड्रम बाहर आ जाता है और इसका नुकसान भी कोई नहीं होता। कोई चीज़ टूटने का किसी किस्म का ख़तरा नहीं होता। ड्रम हमारा पुली पिलर से खुल गया। हम इसका पुली पिलर बाहर निकालेंगे, फिर इसका ड्रम बाहर निकाल के तो आपको चेक करवाते हैं। ये भी ड्रम हमारा बाहर निकल आया, मगर बाहर से ड्रम जो है वो काफ़ी गंदा है, क्योंकि फ़िल्टर भी जो है इसके कस्टमर रेगुलर साफ़ नहीं करते थे। और 5-6 साल चलने में इतना गंदा तो हो ही जाता है। तो अभी इसकी क्लीनिंग शुरू करेंगे। एक दफ़ा सारा ड्रम घुमा के देख लेते हैं, नीचे से भी काफ़ी गंदा है। ये इसका बाहर वाला ड्रम ज़्यादा भी नहीं और कम भी नहीं, गंदा है। ये इसकी क्लीनिंग स्टार्ट हो चुकी है। ये इसका ड्रम जो है क्लीन हो चुका है। ये प्लास्टिक का ड्रम बिल्कुल क्लीन हो गया है। अभी इसको असेंबल का प्रोसेस शुरू करते हैं और दूसरा ड्रम चेक करते हैं। दूसरा ड्रम भी साफ़ है, इसको एक दफ़ा बाहर निकाल के चेक करते हैं। बिल्कुल क्लीन हो गया, बिल्कुल जैसे नई मशीन होती है वैसे इंशाल्लाह अब हो जाएगी। और जो कस्टमर का मसला आ रहा था कि कपड़ों के ऊपर वाइट वाइट जो है वो धब्बे से आ रहे थे, वो भी उनका मसला हल हो जाएगा। ड्रम नट लगाते हैं। ड्रम नट को आपने श्योर करना है कि आप अच्छे से खोलें और अच्छे से बंद करें। और अगर ये नहीं खुलता तो इसको तोड़ के खोल लेते हैं और चेंज कर लेते हैं। ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, 300-400 का मिल जाता है। तो अभी इसको अच्छे से पैक करना शुरू करेंगे। ड्रम नट लग गया, उसके ऊपर एक वाशल होती है जो हमारे पल्सेटर, कुछ मैकेनिक इसको फूल कहते हैं, इसका सही नाम पल्सेटर होता है। तो
उसके ऊपर एक वाशल होती है, वाशल आती है, उसके बाद ये पल्सेटर आता है, वरना वो नीचे गियर बॉक्स से टकराता होता है। कड़ा लगाएंगे, बिल्कुल क्लीन हो गया इसका। मशीन हमारी असेंबल हो चुकी है। मशीन को स्टार्ट किया, उसने पानी लेना स्टार्ट कर दिया। पानी डाल के सबसे पहले इसकी कोई लीकेज चेक करते हैं, क्योंकि ड्रेन को हम असम्बली भी खोल के साफ़ करते हैं और देखते हैं कि किसी भी जगह से पानी लीक तो नहीं हो रहा, तो जो कि बिल्कुल भी नहीं हो रहा था। अभी मशीन चलती है, पानी लेके फिल अप होता है ड्रम, तो उसके बाद जब चलना स्टार्ट करेगी तो उसके बाद ये फाइनल है। कस्टमर ने गीज़र ऑन किया हुआ है अभी से और फुल गर्म पानी आ रहा था। जी, मशीन हमारी चलना शुरू हो गई है, माशाल्लाह से बिल्कुल फिट हो गई है जी। अल्लाह हाफिज़।